आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक होम रेमेडी। एक तो ये शादियों का सीज़न, ऊपर से ये सर्दियाँ आ गई हैं। हर कोई खांसी को लेकर परेशान रहता है। कितनी भी इंग्लिश दवाइयाँ खा लो, कुछ नहीं होता। आप इस होम रेमेडी को अपनाएं और खांसी को दूर भगाएं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नियमंका। आपका स्वागत है मेरी रसोई में। आज मैं बनाने वाली हूँ खांसी की एकदम बढ़िया वाली दवाई। बहुत ही बढ़िया नुस्खा है ये। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ये अदरक लेंगे। तो यहाँ पे मैंने अदरक को धो के यहाँ पे तैयार करके रख लिया है। अब हम इस अदरक को छील लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इस अदरक को छील लिया है अच्छे से। अब हम यहाँ पे इस अदरक को ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। इसको हम अच्छे से घिस लेंगे। तो यहाँ पे हम अदरक को घिस लेंगे अच्छे से। ये होम रेमेडी बहुत ही कारगर है। एक बार आप लोग इसको ट्राई करके देखना। कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो, ये एकदम खांसी को बिल्कुल दूर भगा देगी। तो यहाँ पे सारे अदरक को इस तरह से ग्रेट कर लेंगे हम। आप देख ही सकते हो। और वीडियो में बने रहें, वीडियो को पूरा वॉच करें। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आए तो आप लोग मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने सारे अदरक को यहाँ पे घिस लिया है। बहुत ही सिंपल रेसिपी है ये। यहाँ पे मैंने एक कटोरी ली है और यहाँ पे मैंने एक छन्नी ली है। छन्नी के अंदर हम ये जो अदरक हमने घिसा है इसको हम डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने ये अदरक इस छन्नी के अंदर डाल दिया है। अब हम इस प्लेट को हटा देंगे और इस कटोरी पे ये जो चन्नी है इसको हम चम्मच से दबाएंगे और इस अदरक का जो रस है वो हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हम इसको दबा दबा कर सारा जो इसका रस है अदरक का वो हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरह से अदरक का जो ये रस है हम इस तरह से निकाल लेंगे। तो यहाँ पे इसको दबा दबा के सारा अदरक का जो रस है वो निकल जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अदरक का जो रस है वो हमने निकाल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे शहद। ये घर का शहद है। इसमें मैं डाल रही हूँ 2 चम्मच शहद। शहद आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, 3 चम्मच भी आप डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने इसमें 2 चम्मच शहद डाल दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा काला नमक, अब हम इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने सारी चीज़ों को यहाँ पे मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हो कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो, ये एकदम राहत देती है खांसी में। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो ये होम रेमेडी बनके तैयार हो गई है। तो यहाँ पे अगर बड़ों को ये दवा पिलानी है तो आप इतनी दे सकते हो।
और बच्चों को आप इतनी क्वांटिटी में दे सकते हो। ये बहुत ही कारगर नुस्खा है, आप लोग एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना, खांसी छूमंतर हो जाएगी। ऐसे ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।